परिवार है बना लिया। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं सोनी ST-S350 2.1 साउंड बार का साउंड टेस्ट। जैसा कि दोस्तों हमने इससे पहले आपको इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो दे दी है। अगर आपने अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा होगा तो मैं डिस्क्रिप्शन में अनबॉक्सिंग वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप वहां पे से देख लीजिएगा। क्योंकि दोस्तों आपको भी पता है हम साउंड टेस्ट वीडियो या बैटल ग्राउंड वीडियो में डिटेल पे स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात नहीं करते हैं। सो प्लीज आप अनबॉक्सिंग वीडियो को देख लीजिएगा। दोस्तों अभी इस मॉडल का करंट प्राइस चल रहा है 18,990 रुपीज़। अगर आप लोग हल्द्वानी के हैं, नैनीताल के हैं या आप उत्तराखंड से हैं तो डेफिनेटली आप हल्द्वानी में सोनी शोरूम पर विजिट कर सकते हैं। वहां पर आपको ये बेस्ट प्राइस पे मिल जाएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में फ़ोन नंबर और एड्रेस मेंशन कर दूंगा। एंड अगर आप लोग अदर स्टेट्स के हैं जैसे दिल्ली के हैं, मुंबई के हैं तो मैं आप लोगों के लिए अमेजोन का लिंक दे दूंगा, आप वहां पे से परचेस कर लीजिएगा। सो वक्त ज़्यादा ना गवाते हुए अपने साउंड टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। सो देख लीजिए दोस्तों, हमने अपना फ़ोन ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट कर दिया है। प्लीज़ आप अपने हेडफोन्स का यूज़ करिएगा, तभी आपको साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। ये जो हल्का हल्का सुरूर है, ये तेरी नजर का कसूर है कि शराब पीना सिखा कर कमाल कि तेरा हो जाऊं, ओ कुछ ऐसा कर कमाल कि तेरा हो जाऊं। मैं किसी और का हूँ फिलहाल, मैं किसी और का हूँ फिलहाल कि तेरा हो जाऊं। ख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए।
सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको साउंड क्वालिटी बताएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। अगर दोस्तों आपका कोई डाउट रहता है तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। अब दोस्तों मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूँ। दोस्तों साउंड क्वालिटी के हिसाब से तो यार मुझे बहुत ही बढ़िया इसकी साउंड क्वालिटी लगी है। बेस भी हमें इसमें काफ़ी कमाल का मिल जाता है, क्लियरिटी भी काफ़ी बढ़िया है एंड इसमें मज़े की बात है कि लाउडनेस भी हमें काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। मतलब यार अधिकतर देखा गया है कि साउंड बार में लाउडनेस उतनी बढ़िया नहीं मिलती है, बट इसमें हमें लाउडनेस भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। एंड दोस्तों इसका जो टोटल पावर आउटपुट है वो 320 वाट्स RMS का है। बट दोस्तों एक चीज़ में थोड़ी सी हमें कमी लग जाती है। अगर आपके पास जैसे स्मार्ट टीवी नहीं है तो आपके लिए तब ये थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। अब आप सोच रहे होंगे दोस्तों कि कैसे ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। हमें इस पर ऑक्सिलरी इनपुट पोर्ट नहीं मिलता है, पोर्ट्स भी नहीं मिलते हैं। तो दोस्तों यार ये बहुत ही बड़ा हमें दिक्कत लगी। अगर आपके पास जैसे नॉर्मल टीवी है तो उस समय पे आप इसको कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। हाँ, अगर आपके टीवी पे ऑप्टिकल पोर्ट है तो आप उस समय पे तो कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास ऑप्टिकल पोर्ट नहीं है तो आपको बड़ी दिक्कत हो जाएगी। सो उस समय पे आप सोनी ST-RT3 को परचेज कर सकते हैं क्योंकि वो एक ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। अदरवाइज ये वाला मॉडल अगर आपके पास स्मार्ट टीवी है तो आप इसे परचेज कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों इस पर हमें S Force Pro टेक्नोलॉजी मिल जाती है। साउंड बार से ही हमें सराउंड साउंड का वर्चुअली इफेक्ट मिलता है, तो ये चीज़ हमें इसमें काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। एंड दोस्तों इस पर हमें डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट मिल जाता है एंड हमें इस पर USB पोर्ट भी नहीं मिलता है। सो हम अपनी पेन ड्राइव को प्लग इन करके म्यूज़िक का मज़ा नहीं ले पाएंगे, तो ये चीज़ भी हमें ड्रॉबैक पे लगी। साथ में इस पर हमें HDMI ARC का पोर्ट मिल जाता है। अगर आपके टीवी पर HDMI ARC है तो आपके लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। एंड अगर आपके सेटअप बॉक्स पर ब्लूटूथ है तो उस समय पे भी ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो सकता है क्योंकि आप इसे वायरलेसली ब्लूटूथ के साथ पेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा लाइव एक्सपीरियंस जो कि मैंने टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर दिया है। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। सो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो जल्दी से हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की ID का लिंक दे दूंगा। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।